कफ या खांसी बहुत ही कॉमन बीमारी है। ये हर किसी को हो सकती है। वायरल इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम, स्मोकिंग, दमा, टीबी के अलावा फेफड़ों के कैंसर की वजह से खांसी आ सकती है। इसकी वजह से गले में खराश और सीने में दर्द हो सकता है। तो चलिए जानते हैं कुछ घरेलू व आयुर्वेदिक तरीकों से खांसी से घर पर ही कैसे काबू पाया जा सकता है। नंबर 1, हल्दी। हल्दी खांसी को दूर करने के लिए सबसे खास आयुर्वेदिक नुस्खा है। इसके लिए आप हल्दी का हर्बल चाय भी पी सकते हैं, या फिर 1 कप पानी में 1 चम्मच हल्दी, थोड़ी सी जवाइन और दालचीनी मिलाकर उबाल लें। फिर इसमें शहद मिलाकर इसका रोजाना सेवन कर सकते हैं। नंबर 2, अदरक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर 1 कप पानी में उबाल लें। बाद में पानी छानकर जरूरत के हिसाब से दिन में 2 से 3 बार पिएं। इसमें नींबू या शहद भी मिलाया जा सकता है, या फिर आप छोटे से अदरक के टुकड़े को च्युइंग गम की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 3, खांसी में नींबू के 2 चम्मच रस को शहद के साथ मिलाकर एक हर्बल सिरप बनाया जा सकता है। इसे दिन में 3 से 4 बार पिएं। नंबर 4, शहद के साथ गर्म दूध को मिलाकर पीने से खांसी में फायदा मिलता है। इससे सीने का दर्द भी कम हो जाता है। नंबर 5, अंगूर को सबसे अच्छा कफ निकालने वाला फल माना जाता है। जब सीने से कफ निकल जाता है तो खांसी अपने आप ठीक होने लगती है। इसके लिए आप अंगूर को धोकर सीधे खा सकते हैं, या फिर अंगूर के जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स कर हमें जरूर बताइए, और हाँ, प्राइम हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।